नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज वॉच इंडिया और मैं हूं आपके साथ पंकज यादव। हमारे खास कार्यक्रम हेलो डॉक्टर में आप सभी का स्वागत है। हम अपने कार्यक्रम के माध्यम से आपको बीमारियों के बारे में बताते हैं। आज हम आपको बताएंगे खर्राटे के बारे में कि आखिर क्यों हमें सोते समय खर्राटे आते हैं। इसको लेकर डॉक्टर से भी परामर्श लेंगे, लेकिन उससे पहले हमारी रिपोर्ट देखिए। खर्राटे लेने वाला व्यक्ति कभी इस बात से सहमत नहीं होता कि वो खर्राटे लेता है। असल में नींद की उस स्थिति में अक्सर उसे इस बारे में पता ही नहीं चलता, लेकिन कई बार खर्राटों की ये आवाज इतनी तेज होती है कि खुद व्यक्ति की नींद टूट जाती है। ये स्थिति महिला पुरुष दोनों के साथ हो सकती है। अक्सर लोग इस समस्या को उम्र के साथ जोड़कर देखते हैं। लोगों को लगता है कि खर्राटे तो उम्र बढ़ने पर होने वाली सामान्य प्रक्रिया है, इसीलिए अक्सर खर्राटों को लेकर मजाक भी किया जाता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि खर्राटे आपके लिए जानलेवा स्थिति भी बना सकते हैं? चलिए हम आपको बताते हैं। आमतौर पर खर्राटों को अच्छी नींद का प्रतीक माना जाता है। लोग आपको कहते भी मिल जाएंगे कि खर्राटे लेने वाला अच्छी नींद सो रहा है, पर असल में तेज खर्राटों वाली नींद गहरी और अच्छी नहीं होती, बल्कि ये पूरे स्वास्थ्य के लिए खतरा भी बन सकती है। खर्राटे सीधे आपकी सांस लेने की स्थिति में बाधा डालते हैं। जब सांस व्यवस्थित नहीं होती तो शरीर के हर अंग तक ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाती और दिल दिमाग जैसे महत्वपूर्ण अंग मुश्किल में आ जाते हैं। ऐसी स्थिति भी आ सकती है कि बीच में कुछ सेकंड के लिए सांस रुक भी जाए। ये स्थिति जानलेवा भी हो सकती है। अगर आप भी नींद में खर्राटे की समस्या से परेशान हैं, तो तुरंत इस बारे में डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। खर्राटे लेने वाले ज्यादातर व्यक्ति की नींद नहीं पूरी होती, इसीलिए उनमें कुछ लक्षण दिखते हैं। लक्षणों के आधार पर यह समझा जा सकता है कि इन्हें खर्राटे आते हैं या नहीं। खर्राटे के लक्षण: सुबह किसी चीज में मन न लगना, सिर दर्द महसूस होना, गले में दिक्कत। हेल्थ एक्सपर्ट्स की माने तो खर्राटे आने की कई वजह हो सकती है। मोटापा, निचले वाले जबड़े का छोटा होना, टॉन्सिल, साइनस की समस्या, शराब का ज्यादा सेवन, एलर्जी, सर्दी, ये सभी कारण खर्राटे आने की वजह बनते हैं। सोते समय सांस में रुकावट आना खर्राटे की मुख्य वजह बताई जाती है। हालांकि इन समस्याओं को अगर आप हल्के में लेते हैं और समय पर सही से इलाज नहीं कराते हैं, तो आप स्लीप एपनिया नाम की बीमारी का शिकार हो सकते हैं। ये बीमारी सांस की नली में रुकावट की वजह से होती है, जिससे खर्राटे आने शुरू हो जाते हैं। स्लीप एपनिया में सोते समय कई बार तो सांस लेने में इतनी परेशानी आती है कि व्यक्ति को बेचैनी और घुटन भी महसूस होती है। जब भी किसी कारण से सांस की नली सिकुड़ जाती है या कहीं की श्रिंक हो जाती है, तब ऑक्सीजन लेने में तकलीफ होती है। सांस में समस्या आने से शरीर में ऑक्सीजन क्रिटिकल लेवल से भी नीचे हो जाता है, जिसका असर दिमाग यानी ब्रेन पर भी पड़ता है। खर्राटे लेने की वजह से जहां दूसरे लोग उसकी आवाज से परेशान होते हैं, तो वहीं ये बीमारी भी खर्राटे लेने वाले व्यक्ति के लिए घातक सिद्ध हो सकती है। तो अगर आप इस समस्या से परेशान हैं, तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें और इस समस्या का इलाज कराएं। ब्यूरो रिपोर्ट, न्यूज वॉच इंडिया। तो आपने सुना किस तरीके से अगर आप खर्राटे लेते हैं तो कितनी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। और साथ ही आपको ये भी बता दें कि खर्राटे लेने की वजह से दूसरा इंसान ही नहीं, उससे तमाम तरह की जो परेशानी होती है वो खर्राटे लेने वाले व्यक्ति को हो सकती है, जैसे सांस की नली का सिकुड़ जाना। तमाम तरह के जो परेशानियां हैं वो खर्राटे लेते समय आपके अंदर हो सकती हैं। तो हमने आपको अपनी रिपोर्ट में खर्राटे के बारे में बताया, तो वहीं समस्या से कैसे निजात पाएं, इसको लेकर हमारे साथ इस कार्यक्रम में जुड़ी हैं डॉक्टर प्रतिष्ठा सचान। डॉक्टर, बहुत बहुत स्वागत है आपका न्यूज वॉच इंडिया पर। डॉक्टर प्रतिष्ठा, सबसे पहला सवाल तो यही है, देखिए खर्राटे लेना एक आम बात हो चुकी है, लेकिन ये कहीं ना कहीं एक बड़ी समस्या का भी संकेत है। आखिरकार खर्राटे आते क्यों हैं? पहला सवाल तो यही। देखिए, खर्राटे आना ऐसा रहता है कि जैसे सांस हम लेते हैं, सांस के रास्ते में कोई भी ट्रबलेंस होगा, कोई भी बाधा आएगी, कोई भी ऑब्स्ट्रक्शन होगा, वो वाइब्रेशन खर्राटे के सामने हमें सुनाई देता है। तो खर्राटे इस तरह सुनाई देते हैं, सांस के रास्ते में कोई भी बाधा आना, रुकावट आना, वो आपका नेजल ऑब्स्ट्रक्शन हो सकता है, नाक की हड्डी तिरछी होने की वजह से हो सकता है,
नाक में टर्बिनेट्स बड़े होना या मुंह ना होना हो सकता है। गले में अगर ते जाते हैं तो होना हो सकता है, या एडेनोइड्स की दिक्कत बच्चों में होती है, इस वजह से भी खर्राटे आते हैं बच्चों में। एंड अगर आप इससे आगे बढ़ते हैं, जीभ का पिछला हिस्सा जो बेस होता है, वो आपका बेस आपका जो होता है वो हेवी हो जाता है, या बोलते हैं एक्सेसिव फैट का एक्युमुलेशन हो जाने की, उसकी वजह से भी खर्राटे आते हैं। डॉक्टर प्रतिष्ठा, देखिए खराटे तो एक आम वजह है ही, लेकिन इससे स्लिप एपनिया जो एक बीमारी है उसका खतरा भी बढ़ जाता है। सबसे पहले तो ये कि आखिरकार ये बीमारी है क्या और किस तरीके से ये ज्यादा बढ़नी शुरू हो जाती है। बिल्कुल। अ, सांस में आपका, जैसे आप सांस लेते हैं, ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से खर्राटे आना शुरू होते हैं, इनिशियल अलार्म होता है पेशेंट कि हमें शुरू से ही अलार्म हो जाता है जो हमारे नेजल ट्रैक में, रेस्पिरेटरी ट्रैक में दिक्कत कर रहा है, वो हमारा ब्लॉकेज बढ़ता जाता है, तो नींद का पूरा ना हो पाना, इरिटेबिलिटी, या दिन में भी ड्राउजीनेस लगता है, दिन में भी नहीं हो पाता है, दिन में भी लगता रहता है कि हाँ हमें सोना है। और दूसरी चीज होती है कि फोकस करना, कंसंट्रेशन की कमी आती है। कंसंट्रेट अगर नहीं पाते तो प्रॉपर हम अपने वर्क को कर नहीं सकते। डॉक्टर प्रतिष्ठा, ये स्लीप एपनिया जो है, ये अगर इसकी कैटेगरी की हम बात करें तो कितनी कैटेगरी में ये जो बीमारी है वो ज्यादा होती है। कैटेगरी में बात अगर करते हैं, में प्रोडोमिनेंटली होता है, बाकी अगर ऑक्सीजन की कमी देखते हैं तो जैसे हमारे शरीर में फ्लो की खतरा जो होता है वो 67% तक बढ़ जाता है। दूसरी चीज है, हार्ट अटैक का खतरा करीब 34% तक बढ़ जाता है। तो धीरे धीरे ऑक्सीजन की कमी ब्रेन को तक करती है, जिसमें ऑक्सीजन ना मिलने के कारण ब्रेन फ्लो के आर्टरीज होती है। कई बार वाइब्रेशन इतने ज्यादा होते हैं कि कैलकुलेट चीजें होती हैं, इसका जाना भी देखा जाए। डॉक्टर बाकी प्रतिष्ठा देखिए, हाँ बिल्कुल, आप अपनी बात रखिए। ओबेसिटी जो आजकल हमारी लाइफ स्टाइल में, क्लिनिक एल्कोहलिज्म हो गया, बहुत ज्यादा अल्कोहल का उपयोग करना, या स्मोकिंग बहुत ज्यादा होना, लाइफ स्टाइल में ओबेसिटी या जंक फूड बहुत ज्यादा खाना, इसकी वजह से गले के किनारे फैट का एक्युमुलेशन होता है जो हमारे सांस के रास्ते को रोकता है। बिल्कुल। डॉक्टर प्रतिष्ठा, देखिए जिस तरीके से बच्चों को भी, क्योंकि एक उम्र के बाद खराटे आना समझ में आता है कि फैट बढ़ जाता है और तमाम तरह की दिक्कतें सामने आती हैं, लेकिन बच्चों में आखिरकार ये समस्या क्यों होती है। जनरली चीजें आ रही हैं, लाइफस्टाइल चेंजेस है, उसकी वजह से ये एक्सेसिव ग्रोथ होती है इनमें एडनोइड्स की, जो सांस के रास्ते में बाधा डालता है, रुकावट डालता है, और उसकी वजह से खर्राटे आना, या बच्चों को प्रॉपर स्लीप ना हो पाना रात में, तो वो दिन के समय सोते हैं या क्लास में सो जाते हैं, लाइक। बिल्कुल, लेकिन अगर बात जिस तरीके से खराटे की बच्चों की कर रहे हैं, तो आने वाले समय में देखिए उम्र जिस तरीके से बढ़ेगी तो कहीं ना कहीं ये जो खराटे वाली बीमारी है ये खतरनाक भी हो सकती है। बिल्कुल। क्योंकि ये आपका सांस के रास्ते को ही केवल नहीं प्रेस करता है, आपका साथ में ऑक्सीजन की सप्लाई सारे ऑर्गन्स में भी कम हो जाती है, जिसकी वजह से जो बोलते हैं कि हाँ एथेरोस्क्लेरोसिस या हार्ट अटैक का खतरा, ये सारी चीजों के लिए हम प्रोन हो जाते हैं। इनमें जो मैंने भी परसेंटेज बताया कि हाँ 34% हार्ट अटैक का खतरा बढ़ जाता है, या 67% स्ट्रोक का खतरा बढ़ जाता है जो स्लीप एपनिया के पेशेंट्स होते हैं, क्योंकि ऑक्सीजन की सप्लाई ऑर्गन्स में कम हो जाती है, हार्ट को ज्यादा पंप करना पड़ता है सप्लाई को पूरा करने के लिए। तो सारी चीजें कुछ कुल मिलाकर के ये हमारी सोशल लाइफ में ही इफेक्ट नहीं कर रहा है खर्राटे, ये हमारी फिजियोलॉजी, हमारी बॉडी की फिजियोलॉजी पे पूरी तरीके से अफेक्ट कर रहा है। जैसे हम बोलते हैं कि डायबिटीज धीरे धीरे हमारे अंगों को गलाता है, या हमें धीरे धीरे कहीं से खा रहा होता है दीमक की तरह, उसी तरीके से ये भी एक धीरे धीरे हमारे शरीर की फिजियोलॉजी को अफेक्ट कर रहा होता है।
बिल्कुल। खर्राटों के देखिए जिस तरीके से सांस लेने में दिक्कत हो जाती है और जो सांस की नली है वो भी सिकुड़ जाती है, तमाम तरह की परेशानी होती है। अगर बात हम हार्ट अटैक की करें या फिर हम इस दौरान करें जिस तरीके से आपने अभी डायबिटीज का भी जिक्र किया है, अगर हम अपने दिमागी बीमारियों की बात करें तो कितना इफेक्ट पड़ता है खर्राटे लेने से? कराटे लेने से हमारी मेमोरी पावर, जो हमारी सोचने की क्षमता है या याद रखने की क्षमता है, सब पे इफेक्ट पड़ता है। हम कंसंट्रेट नहीं कर पाते चीजों में। बच्चों में बोलना चाहिए कि कंसंट्रेशन पावर बहुत तेजी से गिरती है। तो ये धीरे धीरे इन चीजों पे इफेक्ट करता है। मेमोरी, याद करने की क्षमता, याद रखने की क्षमता, सारी चीजों पे इफेक्ट करता है ये। प्रतिष्ठा, बिल्कुल हमारे साथ इस दौरान एक कॉलर जुड़ चुके हैं, उनका रुख करते हैं। क्या नाम है सर आपका? हाँ जी मैडम, मेरा नाम बब्बू कौशिक है, मैं दिल्ली से बोल रहा हूँ। जी बब्बू कौशिक, क्या सवाल है आपका? डॉक्टर साहब से सवाल है कि मेरी उम्र जो है 47 साल है और खर्राटे आते हैं, तो जिससे घर में घर वालों को दिक्कत होती है सोने में, और मुझे नहीं पता लगता। वो कहते खर्राटे आ रहे हैं लेकिन मुझे पता नहीं लगता। कहते हैं बहुत जोर जोर से खर्राटे लेते हैं और वो वीडियो भी रिकॉर्ड करके मुझे दिखाते हैं कि देखो आप खर्राटे ले रहे हो। तो ये किस वजह से आता है, कैसे इसका मतलब निदान हो? सर देखिए, पहली चीज तो कि इसका कंप्लेन जो लेके आते हैं वो घर वाले लेके आते हैं कि पेशेंट की वजह से हम सो नहीं पा रहे हैं, या पत्नी बोलती है कि पति की वजह से मैं सो नहीं पा रहा हूँ, घर वाले माता पिता बोलते हैं कि हाँ मैं सो नहीं पा रहा हूँ। तो इससे केवल पेशेंट ही प्रभावित नहीं हो रहा होता है, बल्कि पूरी फैमिली, पूरा परिवार प्रभावित हो रहा होता है। इनफैक्ट मैं कहूंगी कि पूरा समाज प्रभावित हो रहा होता है, क्योंकि आप सही से सो नहीं पाते तो आप अगले दिन सही से अपना कार्य पूरा नहीं कर पाते। या अगर आपको गाड़ी चलानी है तो आप फोकस होकर के, कंसंट्रेट होकर अपनी कार ड्राइव नहीं कर सकते। तो कुल मिलाकर के ये पूरी आपकी लाइफस्टाइल, पूरे समाज पे इफेक्ट करती है ये चीज। और कहने के लिए बहुत छोटी सी चीज है कि हाँ खर्राटे, बट हाँ इसका उपाय संभव है। जैसा कि आपने बताया कि 47 ईयर्स में है, तो आपकी क्या आप अपनी जांचें पहले आप कराइए। अगर ओबेसिटी है तो हमें पहले वेट रिडक्शन करना है अपना, कि हमें वजन अगर कम होगा, फैट कम होगा, तो जैसे कि गले में एक्सेसिव फैट जमा होने के कारण जो रास्ता बंद होता है उसमें कमी आएगी। या अगर थायराइड की दिक्कत होती है, हाइपोथायराइडिज्म के केस में देखा गया है कि अगर हाइपोथायराइडिज्म है तो हमारे शरीर में, या बेस ऑफ टंग बोलना चाहिए, जीभ का निचला हिस्सा, उसके एक्सेसिव फैट, लेकिन हाँ ये वेट थोड़ा ज्यादा है। हाँ बिल्कुल। तो बस आधी चीजें हम अपने वजन को कम करके कंट्रोल कर सकते हैं। और मैम और ये दूसरी ये ड्रिंक वगैरह करने से भी खर्राटे ज्यादा आते हैं? बिल्कुल बिल्कुल। अगर आप क्रोनिकली लंबे समय तक आप अपना अल्कोहल का सेवन अगर आप कर रहे हैं, तो गले की मसल्स होती हैं वो रिलैक्स कर जाती हैं, क्योंकि स्मोकिंग रिलैक्स करता है बॉडी को। रिलैक्स करने के लिए जो गले की मसल्स होती हैं, जो सांस के रास्ते के किनारे होती हैं, वो ऑब्स्ट्रक्शन करती हैं, फैल जाने की वजह से, रिलैक्स हो जाने की वजह से वो सांस के रास्ते को ऑब्स्ट्रक्ट करती है। ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से हमें खर्राटे आते हैं। फिर धीरे धीरे ऑब्स्ट्रक्शन बढ़ता है, कभी कभी कंप्लीट ऑब्स्ट्रक्शन कर देता है, जिसमें हम कई बार चौंक करके रात में उठ भी जाते हैं। डॉक्टर ये जैसे मार्केट में कुछ आते हैं कि सिरप वगैरह या नोस्ट्रल में कुछ डालने के लिए, ये इससे कुछ फायदा होता है क्या? नेजल ऑब्स्ट्रक्शन है तो उसके लिए, जैसे नाक की हड्डी तिरछी अगर है तो उसके लिए नाक की सर्जरी करी जाती है, जिसको सेप्टोप्लास्टी बोलते हैं या टर्बनेक्टमी बोलते हैं, मसों की सर्जरी। अगर ये ऑब्स्ट्रक्शन आपका निचले हिस्से में बढ़ता है, टॉन्सिल्स में आता है, तो टॉन्सिल्स के लिए किया जाता है। हाँ, अगर कुछ ऐसे उपाय भी हैं जो नॉन मेडिसिनल, जैसे CPAP बोलते हैं, कंटिन्यूअस एयर प्रेशर दिया जाता है नोज या माउथ के थ्रू, जो सांस के रास्ते को खोले रखता है। रात भर सोते वक्त ये लगाया जाता है नाक या मुंह में, जो प्रेशर के साथ नाक या सांस के रास्ते को खोल के रखता है। जी, थैंक यू। उन्होंने अपनी तमाम तरह की जो परेशानी है वो हमसे शेयर की और साथ ही हम उम्मीद करते हैं कि उनको अपनी समस्या का समाधान जरूर मिला होगा। तो डॉक्टर प्रतिष्ठा, जिस तरीके से हम बात कर रहे थे अभी कि जो खर्राटे हैं वो बच्चों के लिए कितने खतरनाक हैं, बात अगर हम महिलाओं की करें, क्योंकि देखिए महिलाओं की अगर बात की जाए तो जब डिलीवरी होती है उसके बाद उनका फैट बहुत जल्दी से बढ़ता है, तो कहीं ना कहीं खर्राटों के पीछे की वजह बताई जाती है कि जो लोग ज़्यादा मोटे होते हैं उनको खर्राटे ज़्यादा आते हैं। इसको लेकर कितनी सच्चाई है? मोटे होते हैं तो खर्राटे आते हैं, इसका इस तरीके से आप समझ सकते हैं कि
अगर फैट डिपॉजिट हो रहा है, अगर आपके एक्सटर्नल ऑर्गन्स में फैट डिपॉजिट हो रहा है, तो कहीं ना कहीं वो फैट आपका इंटरनल ऑर्गन्स लाइक बेस ऑफ टंग, थ्रोट मसल्स, आपका सॉफ्ट पैलेट बोलते हैं, तालू बोलते हैं, यूवुला, उन जगहों में भी फैट एक्युमुलेट हो रहा है। तो आपका अगर ये फैट एक्युमुलेट होता है तो उस जगह की मसल्स को वो रिलैक्स कर देता है, या बोलना चाहिए मसल लूज हो जाती है। वो लूज होकर के सांस के रास्ते को बंद करती है। जब हम अपने पीठ के बल सोते हैं या बोलते हैं कि अपने बैक पे सोते हैं, तो जीभ जो होती है भारी होने की वजह से पीछे फॉल कर जाती है या तालू नीचे गिर जाता है और वो सांस के रास्ते को रोकता है। तो इस तरीके से वो एक्सेसिव फैट बॉडी में या ओबेसिटी वो रास्ते को बंद करती है, इनडायरेक्टली भी आप बोल सकते हैं। डॉक्टर प्रतिष्ठा, ये भी कहा जाता है कि देखिए जिस पोजीशन में आप सोते हैं उस पोजीशन का भी इफेक्ट खराटे पे कहीं ना कहीं पड़ता है। तो किस तरीके से, क्या सांस लेने में जो हमारी सांस की नली है उस पर कुछ दिक्कत आती है, आखिरकार क्या वजह होती है? सांस जब आप लेते हैं, अगर हम पीठ के बल सोते हैं तो हमारी जो ग्रेविटी है वो पीछे की तरफ जीभ को खींचती है और हमारी जीभ पीछे की तरफ फॉल करती है। तो अगर ऐसे पेशेंट्स में हमेशा एडवाइस करेंगे कि आप दाएं करवट या बाएं करवट आप सोइए तो ज्यादा बेटर रहेगा, ताकि जीभ आपकी पीछे की तरफ फॉल ना करे। प्रतिष्ठा, हमारे साथ एक कॉलर जुड़े हैं हिमांशु, उनका रुख करते हैं, आखिरकार उन्हें क्या परेशानी है। हिमांशु, क्या दिक्कत है आपको? मैम नमस्कार। सबसे पहले तो आपका प्रोग्राम मैं देख रहा हूँ पिछले कई दिनों से, लेकिन आज मेरे से संबंधित टॉपिक है। मैं ये भी जानना चाहता हूँ कि सोते समय खर्राटे आना, और इसकी डॉक्टर से भी मिला हूँ, उन्होंने तमाम चीजें दवा ववा लिखी थी, बट उससे कुछ हुआ नहीं, असर नहीं हुआ और बहुत सारी दिक्कतें होती हैं ऐसे में। कई बार जो एक्चुअली किस लेवल का ऑब्स्ट्रक्शन है हमको ये देखना पड़ेगा। नोज में, थ्रोट में किस लेवल का ऑब्स्ट्रक्शन है। अगर वो माइल्ड ऑब्स्ट्रक्शन होता है तो कुछ मेडिसिन, जैसे थायराइड के केस में हम थायराइड की दवा देते हैं। थोड़ा सा वेट लूज होता है पेशेंट का तो पेशेंट को रिलीफ मिल जाता है। कई बार नेजल कंजेस्टेंट अवॉइड देते हैं, बट ये देने पे थोड़ा रिलीफ मिलता है अगर बहुत ही माइल्ड डिग्री का ऑब्स्ट्रक्शन है। लेकिन ये अगर ऑब्स्ट्रक्शन आपका मॉडरेट या सीवियर डिग्री में जाता है या बढ़ता है ऑब्स्ट्रक्शन आपका, तो हमें दवाइयों से लाभ नहीं होता है, फिर हमें सर्जिकली को सही करना होता है। मैम इसके कोई उपाय होंगे घर पे जो हम कर सकें अपना घर पे रहते हुए? बिल्कुल। आप अगर वजन आपका ज्यादा है, ओबेसिटी अगर लग रही है, तो सबसे पहले अपना वेट रिडक्शन करिए। अगर अपना थायराइड का टेस्ट आप कराइए। अगर थायराइड आपका ज्यादा आता है तो आप उसको थायराइड के जो मानक होते हैं उसके अनुसार आप अब दवा लीजिए किसी भी फिजिशियन के साथ में, और आप उससे अपना वजन कंट्रोल कर सकते हैं। तो आधी बीमारी आपकी इसी चीज से खत्म हो जाती है। पर अगर आपको दाएं करवट या बाएं करवट, जिस करवट में आराम ज्यादा मिलता है वो करिए। पीठ के बल आपको कम सोना है। और जी हिमांशु, कोई और सवाल आपका? नहीं, शुक्रिया बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारे कार्यक्रम से जुड़े। तो डॉक्टर प्रतिष्ठा, जिस तरीके से हम बात करें खराटों की, देखिए साइनस जैसी भी एक समस्या होती है, या फिर ये कहें कि जो खराटे हैं, कभी कुछ लोगों को ये दिक्कत होती है कि उनकी नाक की हड्डी बढ़ जाती है, उस दौरान सर्जरी भी करनी पड़ती है। तो क्या उसका इफेक्ट आगे जाके पता लग पाता है कि जो खराटे हैं उनमें कमी आई है, या फिर ये समस्या जो है वो रेगुलर बनी रहती है? नहीं, समस्या आपकी कम हो जाती है अगर नोज का ऑब्स्ट्रक्शन होता है, नेजल ऑब्स्ट्रक्शन होता है। एक्चुअली इसी दौरान हम एक स्लीप स्टडी भी करते हैं जिसको पॉलीसोमनोग्राफी बोलते हैं, कि किस लेवल का ऑब्स्ट्रक्शन है, किस बीच में ऑब्स्ट्रक्शन है। दूसरा एक डाइस टेस्ट होता है जिसमें हम लेवल ऑफ ऑब्स्ट्रक्शन टेस्ट करते हैं। अगर नोज के लेवल पे ऑब्स्ट्रक्शन होता है, सेप्टोप्लास्टी परफॉर्म करते हैं उसमें हम, और काफी आराम मिलता है पेशेंट को। बिल्कुल। डॉक्टर प्रतिष्ठा, अगर हम बात जिस तरीके से घर पर कुछ, हर एक बीमारी की कोई ना कोई एक्सरसाइज होती है, तो अगर हम खराटे की बात करें तो नाक को लेकर आखिरकार मतलब, या गले से संबंधित हमें कोई ऐसी एक्सरसाइज जिससे कि ये समस्या जो है अगर खत्म भी नहीं हो तो कहीं ना कहीं इससे थोड़ा आराम मिल पाए? आपकी नोज की ब्रीथिंग एक्सरसाइज, जैसा कि आप लोग जब भी लोग इस चीज को जानते हैं, ब्रीथिंग एक्सरसाइज होती है जिसमें आपका अनुलोम विलोम जो बताया गया है, ब्रीथिंग एक्सरसाइज, एक तरफ से सांस को खींचना ये आपकी, और दूसरी तरफ से निकालना। तो ये सांस की जो रास्ते की मसल्स हैं उनको एक्टिव करता है, तो ये आपको ब्रीदिंग में या साइनसाइटिस में हेल्प करता है। लेकिन अगर सीवियर डिग्री का ऑब्स्ट्रक्शन है तो उससे लाभ नहीं मिल पाता है।
फिर उसके लिए हमें सर्जरी ही चूज करनी पड़ती है। एक कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं, उनका रुख कर लेते हैं। उनको क्या समस्या है? क्या नाम है आपका? मैम मेरा नाम अर्जुन पंडित है। अर्जुन, क्या समस्या है आपको? मैम दिक्कत ये है कि अभी ये दिक्कत मुझे काफी दिनों से तो नहीं है, लेकिन अभी 2 महीने से ये दिक्कत मुझे आई है कि मैं जब रात में सोता हूँ तो वही करीब आधी रात के बाद से मेरे खर्राटे बजने शुरू हो जाते हैं। और ये मैं काफी समय से मतलब मैं नोटिस नहीं कर पाता इस चीज को। जब सुबह मम्मी या पापा लोग उठते हैं तो वो बताते हैं कि तेरे खर्राटे बड़े तेज तेज बज रहे हैं। तो मैम इस चीज की मुझे बड़ी प्रॉब्लम है, और तो इस चीज का कुछ उपाय अगर मिल पाए तो मुझे ज्यादा अच्छा लगेगा। बिल्कुल आप अपना पहली चीज है लाइफस्टाइल एंड वजन, ओबेसिटी, थायराइड प्रोफाइल के लिए आप इसको चेक करिए कि क्या है ये रीजन, और रिसेंटली आपका बढ़ा हुआ है तो आपको इस समय थायराइड प्रोफाइल अपना चेक करने की जरूरत है पहले तो। और इसके बाद अपनी सारी चीजें, जैसे कि आप अगर रात में आपकी स्लीप हैबिट पे अगर आते हैं तो हमें स्लीप स्टडी के लिए जाना होता है, पॉलीसोमनोग्राफी, जिसमें हम देखते हैं कि कितने एपिसोड एपनिया के, कितने हाइपोएपनिया के, कितने लेवल का ऑब्स्ट्रक्शन है, आपका ऑक्सीजन, ब्लड में ऑक्सीजन लेवल क्या होता है। इन सारी डायग्नोस्टिक प्रोसीजर्स के तहत हम समझ लेते हैं कि किस तरीके की हमें दिक्कत आ रही है, और इसके हिसाब से हम आगे प्रोसीड कर सकते हैं। जैसा मैंने इसके पहले भी आपको बताया था कि कुछ ऐसी चीजें हैं जो हम एक्सरसाइज करके कंट्रोल कर सकते हैं, कुछ के लिए हमको सर्जिकल इंटरवेंशन लेना पड़ता है। अर्जुन, तो कोई और थायराइड चेक कराना चाहिए मुझे? अगर आपका वजन ज्यादा है तो वजन करना है, और आपको अपना थायराइड भी चेक कराना है। चलिए अर्जुन, आप हमारे कार्यक्रम के साथ जुड़े, और आप, हमें उम्मीद है कि आपको अपनी समस्या का कहीं ना कहीं जो निदान है वो जरूर नजर आया होगा। डॉक्टर प्रतिष्ठा, सबसे अहम सवाल यही निकल कर आया है सामने कि देखिए, जिनको थायराइड है उनको ये दिक्कत है, तो थायराइड भी 2 तरह का होता है, या तो उसमें जो वजन है वो ज्यादा बढ़ता है या कम होता है। तो जो खर्राटे हैं, क्या जिन लोगों का वजन इस बीमारी से कम होता है, क्या उनको भी ये समस्या होती है? जी, जिनको हाइपोथायराइडिज्म की दिक्कत होती है, जिनमें हाइपोथायराइडिज्म होता है, उनमें वजन बढ़ता है और उन्हीं में ही ये समस्या डेवलप होती है। जिन लोगों का थायराइड कम होता है उनमें ये समस्या नहीं होती है? नहीं, जिनमें जिसमें हार्मोन की, हमें हार्मोन ऊपर से देना होगा, जिसमें हार्मोन का लेवल कम होता है, उनमें ये समस्या डेवलप होती है। बिल्कुल। डॉक्टर प्रतिष्ठा, आखिरी में मैं सबसे अहम यही सवाल करूंगी कि आप हमारे दर्शकों को कुछ ऐसे उपाय बताइए जिससे इस बीमारी से तो निदान मिले ही, साथ ही वो अपने शरीर को किस तरीके से स्वस्थ रख सकते हैं, इसको लेकर कुछ ऐसे उपाय ताकि वो घर पर रह के कर सके, जिससे वो स्वस्थ रह सके। सबसे पहले मैं सभी देखने वालों को ये बताना चाहूंगी कि अपनी लाइफस्टाइल चेंज करने की हमें बहुत आवश्यकता है। हमारा जो खान पान है, एक्सरसाइज, फिजिकल एक्टिविटी अपनी लाइफस्टाइल में हमें डालनी होगी। फिजिकल एक्टिविटी जो हमारे फैट को डिसॉल्व करेगी, ताकि इसके साथ साथ हमारी सारी मसल्स की को भी एक्टिव रखेगी। मसल अगर एक्टिव रहेगी तो ये समस्याएं हमसे दूर होती जाएंगी। और सांस जो रहने वाला ब्रीदिंग ट्रैक के बारे में जो बताते हैं ऑब्स्ट्रक्शन, अगर हम फिजिकल एक्सरसाइज अपनी हैबिट में बढ़ाएंगे या एरोबिक एक्सरसाइज बढ़ा देंगे, ब्रीदिंग ट्रैक एक्सरसाइज बढ़ाएंगे, तो ये समस्या काफी हद तक कम हो जाती है। बिल्कुल। डॉक्टर साथ में प्रतिष्ठा, आप अपने क्रोनिक अगर कोई अल्कोहल लंबे समय तक ले रहा है या स्मोकिंग कर रहा है, तो प्लीज इसको छोड़ दीजिए। बिल्कुल। या अगर लेते भी हैं तो सोते वक्त नहीं लेना है, क्योंकि हम सोने के पहले अगर अल्कोहल का सेवन करते हैं तो ये मसल को रिलैक्स कर देता है। डॉक्टर प्रतिष्ठा, आपने अपना समय निकाल कर हमारे इस कार्यक्रम से जुड़ी और हमारे दर्शकों को आपने तमाम तरह के सुझाव दिए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप हमारे कार्यक्रम के माध्यम से हमारे दर्शकों की जो परेशानी थी उसको दूर किया। तो आप सभी ने आज हमारे कार्यक्रम में खर्राटे के बारे में जाना, उसके बारे में जानते हुए साथ ही उम्मीद करते हैं कि डॉक्टर्स के परामर्श कहीं ना कहीं आपके जरूर काम आएंगे। मैं अगले कार्यक्रम में फिर एक नई बीमारी और एक नए समाधान के साथ हाजिर होंगी। तब तक आप अपना और अपनों का ख्याल रखिए। मुझे दीजिए इजाजत।